Hi class 7th, good morning. I hope you all are safe, staying at home. This is the turn of literature. And the second section of first unit is a poem that is reminiscence of my childhood. Yani meri childhood ki kuch yaadein. In this poem, that boy थिंग्स अबाउट हिज चाइल्डहुड. जब वो बच्चा था, ना कोई कंप्यूटर होता था, एप्पल एक फ्रूट का नाम होता था, ना कि किसी कंपनी का नाम, माइक्रोसॉफ्ट कोई वर्ड नहीं होता था, लोग टच फोन का यूज़ नहीं करते थे, डायरेक्ट बातें करते थे, आपस में घर में बैठे रहते थे, एक फ़ोन लाइन होती थी जिससे सभी बातें करते थे. तो हाउ हैप्पी लाइफ वॉज दैट टाइम. ऑल्दो Due to technology, we are well connected with one another. But even then, we are not connected. We never meet our family. We never sit with our family. So that is the main disadvantages of what we call technology. So you will read many good things of past in this poem. Let us read the poem now. So class 7th, we are starting the poem, Reminiscence of My Childhood. By Franklin Price. Reminiscence means remembering. What he is remembering? His childhood. अपने बचपन को याद कर रहा है. He is now young. He is a young man and he is remembering his childhood. And basically he is focusing on technology. This technology has replaced the human interaction. And that is main focus of his poem. Reminiscence of my childhood, looking back on younger days when life was not so hectic. Mass media, not the craze. The first four lines kya hai? Reminiscence of my childhood, looking back on younger days. Means when he was a young man, he is remembering his childhood days. And what he says, that time life was not so busy. Hectic means busy. Mass media, not the craze. And people were not crazy for mass media. Mass media means such as satellite channel, जैसे GTV, Sony, mobiles, internet. उस जमाने में अपने अगर बचपन को याद करता है तो लोग इतने busy नहीं होते थे और ना ही वो इतने दीवाने थे. Craze पागलपन हो गया है. इतने दीवाने थे कि हाँ भाई कौन सा चैनल देखना है, कौन से इंटरनेट पे कौन सी वेबसाइट देखनी है, क्या WhatsApp, क्या Facebook. Today people are so much busy. If you see, all are just busy in their phone. Okay, on their phone. Next paragraph. No such things as cell phones. We had a party line. Speaking to an operator to call a friend was fine. Party line का मतलब हुआ जब आप दो तीन लोगों से एक साथ बात कर रहे हो. आजकल तो हम कर लेते हैं भाई, आजकल तो कॉन्फ्रेंस कॉल है, आप 100 लोगों से बात कर लो. पहले तो ऐसा नहीं था. अगर आपको दो तीन लोगों से एक साथ बात करनी हो तो यू शुड कॉल एन ऑपरेटर. ऑपरेटर मतलब जो टेलीफोन एक्सचेंज पे बैठा रहता था. पहले आप उसको कॉल करते थे कि जी मैं ये फ़ोन कर रहा हूँ, मेरे को इससे कनेक्ट करा दो, मेरे को उससे कनेक्ट करा दो. आपको अगर दो तीन दोस्तों से एक साथ बात करनी है तो ऑपरेटर को फ़ोन करते थे. और जब आप एक साथ बात करते थे तो दैट वॉज कॉल्ड पार्टी लाइन. तो यहाँ वो यही कह रहा है कि नो सच थिंग्स एज सेल फोन. दैट टाइम वी डिड नॉट हैव एनी सेल फोन्स. इफ यू वॉन्ट टू हैव डिस्कशन विद मोर देन वन फ्रेंड्स तो वी वुड कॉल एन ऑपरेटर. टू कॉल अ फ्रेंड वॉज फाइन. और हमारे लिए यही अच्छा था. वी वर वेरी हैप्पी दैट वी आर जस्ट टॉकिंग थ्री और फोर फ्रेंड्स ऑल टूगेदर. ओके, टूडे वी कैन टॉक टू 100 पीपल जस्ट मेकिंग कॉन्फ्रेंस कॉल और वीडियो कॉल. आज तुम कैसा कर सकते हैं, पहला ऐसा नहीं था. तो अगर वो दो तीन लोगों से बात कर लें तो यही उनके लिए फाइन था. दे वर हैप्पी विद दैट. देन टू लुक अप इंफॉर्मेशन एंड इंसाइक्लोपीडिया ऑफ कोर्स
and other books of reference, library was the source. Now, if they need any information or they want to read a particular book, encyclopedia means a book which describes all the things in detail on a particular subject. And other books of reference, or aap kuch aur koi book kar padhna chahte the, to us waqt source kya tha? Library. आप लाइब्रेरी में जाते थे और वहां पे कई सारी बुक्स में से बुक्स को ढूंढते थे यार कौन से मेरे मतलब की होगी. लाइब्रेरी में थाउजेंड्स ऑफ बुक्स वर देयर एंड देन यू यूज्ड टू फाइंड आउट द बुक विच यू वांट. ओके, तो थ्री थिंग्स एटलीस्ट ही टोल्ड. वन इज द लाइफ वॉज नॉट सो बिजी. सेकेंड, इफ I want to discuss, yeah, I want to talk with two or three friends, I have to just call operator. And third, for information and for books, we were supposed to go to library. Checked out books of interest, could not download on the phone. Novels read from page to page. The turning put me in the zone. Now checked out books. यानी जो books आपको interested थी, जो books आपको चाहिए होती थी, checked out books. Could not download. उस वक्त ऐसा नहीं था कि जो book आपको पसंद है तुरंत आपने download कर ली. आपको क्या करना पड़ता था? नॉवेल्स रीड फ्रॉम पेज टू पेज, एक पेज से दूसरा पेज आपको पढ़ना पड़ता था. यार मेरे इंटरेस्ट की बुक है कि नहीं है? तब आप पढ़ने के बाद द टर्निंग पुट मी इन द जोन. पुट मी इन द जोन मीन्स देन इन दैट इज अ स्टेट ऑफ कंफर्ट. आई फील कंफर्टेबल इफ आई गेट अ बुक फ्रॉम द लाइब्रेरी ऑफ माई इंटरेस्ट. मेरे इंटरेस्ट की बुक जब मुझे लाइब्रेरी मिल जाती थी, उस वक्त ऐसा नहीं था हम डाउनलोड करते थे, हम पेज टू पेज पेज पढ़ते रहते थे. और जब टर्निंग, जब हम पेजेस को टर्न करते रहते थे, तब जाके हम कहीं सेटिस्फाइड हो पाते थे कि यही हमारी बुक है. एंड दैट मेक्स मी कंफर्टेबल. देन चेकआउट टाइम वॉज जस्ट 2 वीक्स. रिटर्निंग लेट देर वॉज अ फाइन. एन एग्जॉर्बिटेंट 2 cents a डे, a large amount if it was mine. Checkout time was just 2 weeks. अगर कहीं हमें जाना भी होता था तो सिर्फ ज्यादा से ज्यादा 2 हफ्ते के लिए. Returning late, there was a fine. अगर हम कहीं लेट आते थे तो हम पे फाइन लगता था. An exorbitant 2 cents a day. Exorbitant हो गया हाई प्राइस. एक दिन का कितना? 2 cents. दो, एक दिन में 2 cents का फाइन लगता था अगर आपने लेट कर दिया तो. A large amount if it was mine. अरे काफी बड़ा अमाउंट अगर ये मेरा था. आप क्या समझ रहे इस चीज में? इस चीज में ये है कि आपने लाइब्रेरी से बुक ली और चेकआउट टाइम क्या होता था? 2 वीक्स. भाई 2 हफ्ते तक आप इस बुक को रख सकते हैं, उसके बाद आपको उसको लौटानी होगी. और अगर उससे अगर आप लेट हो गए तो पर डे आपका कितना फाइन लगेगा? 2 cents. एंड इट वॉज अ वेरी हाई प्राइस. एग्जॉर्बिटेंट मीन्स हाई प्राइस. अ लार्ज अमाउंट इफ इट वॉज माइन. तो वो पोएट कहता है अगर मेरी बात है तो मेरे लिए तो बहुत बड़ा अमाउंट है. इसलिए आज तो क्या आपने बुक डाउनलोड की, बस आपके साथ जिंदगी भर वो बुक आपके पास है, जब मर्जी पढ़ो. बट दैट टाइम फर्स्ट यू हैव टू सर्च इन द लाइब्रेरी. आफ्टर सर्चिंग यू कैन कीप दैट बुक विद यू ओनली फॉर 2 वीक्स. आफ्टर दैट यू विल हैव टू रिटर्न इट. इन केस इफ यू कुड नॉट रिटर्न विद इन द टाइम, then you will be fined, and that is of 2 cents per day. Okay, computers filled more than a room, at least what that's what I heard. Apple was a fruit to eat, Microsoft was not a word. अब वो कहता है हमने ये बचपन में कंप्यूटर जो है एक पूरे रूम से ही बड़ा होता था, यानी एक रूम को भर देता था, खुद हमारे लिए रहने की जगह नहीं हो पाती थी. पहले कंप्यूटर बड़े भी होते थे, धीरे धीरे जैसे जैसे टेक्नोलॉजी इंप्रूव कर रही है चीजें छोटी हो रही है, नैनो टेक्नोलॉजी चल रही है. ओके, ये कहता है एटलीस्ट दैट इज व्हाट आई हर्ड. मीन व्हाट आई हर्ड वाज दैट अ कंप्यूटर ऑक्यूपाइड अ लार्ज स्पेस इन योर रूम. एंड एज फॉर एज एप्पल वॉज कंसर्न, इट वॉज अ फ्रूट टू ईट. अगर हम आज एप्पल की बात करते हैं तो एप्पल के सॉफ्टवेयर्स भी हैं, एप्पल के
स्मार्टफोन्स हैं, एप्पल के लैपटॉप हैं, लेकिन दैट टाइम इट वॉज ओनली अ फ्रूट एंड माइक्रोसॉफ्ट वॉज नॉट अ वर्ड। और कहता है अपने बचपन में हमने कभी माइक्रोसॉफ्ट कोई वर्ड होता है ये हमें पता भी नहीं था। ऑफ कोर्स देयर वॉज नो टेक्स्टिंग, कन्वर्सेशंस फेस टू फेस, मीटिंग एट द लोकल ड्राइव इन फॉर अ बाइक वॉज द प्लेस। रेमिनिसेंस इज सो वंडरफुल, इट ऑलवेज मेक्स मी स्माइल, आई विल पोस्ट दिस पोएम ऑन फेसबुक इन जस्ट अ लिटिल वाइल। देखो कैसी आयरनी है। आयरनी क्या होता है कि जो भी आप जैसे कहानी को स्टार्ट होती है और क्लाइमेक्स बिल्कुल एंटी हो, यानी उसके विपरीत हो, जो आप बातें कर रहे हो और जब आप किसी कहानी को एंड करें तो उसके बिल्कुल अपोजिट आ जाए। तो हम देखते हैं कैसे। ऑफ कोर्स देयर वाज नो टेक्स्टिंग, जब सेल फोन ही नहीं तो टेक्स्टिंग किस बात की, टेक्स्ट नहीं होता था। कन्वर्सेशन फेस टू फेस, हम आमने सामने बातें करते थे। ऐसा नहीं आज आप अपने किसी रिश्तेदार से आप बात करें तो बस टेक्स्ट मैसेज कर दिया, उसको व्हाट्सएप कर दिया, देखा कभी नहीं होता, फेस टू फेस कभी इतनी बात हुई नहीं होती। लेकिन पहले ऐसा नहीं था, देर वॉज नो टेक्स्टिंग, वेन एवर देवर इन कन्वर्सेशन देवर फेस टू फेस। मीटिंग एट द लोकल ड्राइव इन फॉर अ बाइक वॉज द प्लेस। ड्राइव इन कहते हैं ऐसी जगह जहाँ आप अपनी कार में बैठे हुए हैं और आपको जो भी खाना है वो आपके पास वेटर लेकर आता है, आपको नीचे उतरने की कोई जरूरत नहीं है। तो कहते हैं कि मीटिंग भी कभी हमारी होती थी एक दूसरे दोस्तों से, तो कब होती थी, ड्राइव इन में। कहाँ, फॉर अ बाइक वॉज अ प्लेस, अगर हमें कुछ खाना है कहीं पर किसी रेस्टोरेंट में तो ऐसी जगह जाते थे जो ड्राइव इन था। ड्राइव इन मीन अपनी गाड़ी में बैठ सकते हैं आप और बैठे बैठे ही आप वहाँ खा सकते हैं। तो यहाँ क्या बताया उसने, आजकल कहाँ लोग मिल रहे हैं, मिलते ही नहीं, सब बस ऑनलाइन मुलाकात हो रही है। लेकिन वो कहते हैं अगर हम कुछ खाते थे तो वहाँ मुलाकात हो जाती थी, टेक्स्टिंग हम करते नहीं थे, फेस टू फेस हम बातें करते थे। देन रेमिनिसेंस इज सो वंडरफुल, इट ऑलवेज मेक्स मी स्माइल। वो कहते हैं अपने बचपन को याद करना बड़ा अच्छा है, इससे मुझे हमेशा खुशी होती है। आई विल पोस्ट दिस पोएम ऑन फेसबुक इन जस्ट अ लिटिल वाइल, और थोड़ी देर में ये पोएम मैं कहाँ अपलोड करने वाला हूँ, फेसबुक पे। यानी अल्टीमेटली ही इज ऑल्सो बेस्ड ऑन टेक्नोलॉजी। ओके, ऑल दो ही इज टेलिंग द डिसएडवांटेजेस ऑफ सेल फोन एंड ऑल दिस, बट फाइनली ही इज यूजिंग द मोबाइल फोन फॉर फेसबुक। So that is called anticlimax or irony. I hope you understood.